हेलो दोस्तों, आज मैं इस लेख में आपको बताऊंगी कि छींक आना क्या होता है। छींक पर संपूर्ण जानकारी और बार बार छींक आने के कारण एवं लक्षण और छींक आने से रोकने के कुछ आयुर्वेदिक उपायों पर चर्चा करूंगी। तो आइए दोस्तों, इस लेख की शुरुआत करते हैं। पर इसके पहले कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, छींक सभी लोगों को आती है। अगर आपको एक या दो छींक आती हैं तो सामान्य बात मानी जाती है, लेकिन अगर छींक बार बार आने लगे या लगातार छींक आने लगे तो यह परेशानी का कारण बन जाती है। बार बार छींक आने से व्यक्ति परेशान एवं चिड़चिड़ा हो जाता है। छींक के कारण कई लोगों को सिर में दर्द भी होने लगता है। अगर आप भी लगातार छींक आने से परेशान हैं तो छींक को रोकने का घरेलू उपचार कर सकते हैं। आयुर्वेद के अनुसार छींक आना कई बीमारियों के लक्षण भी हो सकते हैं। छींक द्वारा नाक व गले के अंदर से दूषित पदार्थ बाहर निकलता है। यह शरीर को एलर्जी से बचाने की स्वाभाविक प्रक्रिया है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को बहुत जल्दी छींक आती है तो यह व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी को दर्शाता है। इसलिए आप छींक से जुड़ी सभी जानकारी लें ताकि ऐसी परेशानी आने पर घरेलू उपचार कर अपने आप को स्वस्थ बना सकें। दोस्तों, सबसे पहले इस लेख में हम जानेंगे कि छींक आना क्या होता है। नाक में म्यूकस झिल्ली होती है जिसके उत्तक और कोशिकाएं बहुत संवेदनशील होते हैं। इसलिए किसी भी प्रकार के बाहरी उत्तेजक वस्तु या तेज गंध के संपर्क में आने से छींक आती है। जब कोई बाहरी कण जैसे धूल आपकी नाक में घुस जाता है तो नाक में गुदगुदी होती है और मस्तिष्क के एक विशेष भाग में संदेश जाता है। इसके बाद मस्तिष्क मांसपेशियों को बाहरी कण को बाहर निकालने का संदेश देती है। इससे छींक आती है। यह कण मुंह और नाक के दरवाजे से तेज रफ्तार से बाहर आते हैं। दोस्तों, अब जान लेते हैं छींक आने के कारण। छींक आने के ये कारण हो सकते हैं। नंबर 1, धूल, धुआं एवं तेज गंध के संपर्क में आने से नाक के भीतर की म्यूकस झिल्ली उत्तेजित हो जाती है। इससे छींक आती है। नंबर 2, प्रदूषण युक्त वातावरण में रहने से। नंबर 3, सर्दी या जुकाम होने पर छींक आती है, क्योंकि सर्दी जुकाम होने पर नाक के अंदर की म्यूकस झिल्ली में सूजन आ जाती है। नंबर 4, एलर्जी से ग्रस्त रोगियों में पराग कणों के संपर्क में आने की वजह से। नंबर 5, किसी दवा के रिएक्शन के कारण छींक की समस्या हो सकती है। दोस्तों, आइए अब जान लेते हैं छींक की समस्या के लक्षण। जब ऐसी अवस्था हो जाए तो छींक को बीमारी मान लेना चाहिए। नंबर 1, आँखों का लाल होना। नंबर 2, नाक से लगातार पानी बहना। नंबर 3, नाक में खुजली होना। नंबर 4, सिर में दर्द एवं भारीपन। नंबर 5, चिड़चिड़ापन। नंबर 6, सूंघने की शक्ति का कम हो जाना। छींक की परेशानी के लिए कुछ घरेलू उपचार। दोस्तों, आप इन उपायों से छींक की समस्या से निजात पा सकते हैं। नंबर 1, अदरक बार बार छींक आने के इलाज में फायदेमंद। 1 चम्मच अदरक का रस लें। इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। यह छींक की समस्या से राहत दिलाता है। नंबर 2, दालचीनी का प्रयोग। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पिएं। यह छींक से आराम दिलाता है। नंबर 3, हींग से फायदा। लगातार छींक आने पर
थोड़ी सी हींग लें, इसकी गंध को सूंघें। यह उपाय आपको बार बार छींक आने की समस्या से राहत पहुंचाता है। नंबर 4, पुदीना का प्रयोग। उबलते हुए पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डाल दें, इसका भाप लें। यह उपाय छींक की समस्या में बहुत फायदा पहुंचाता है। नंबर 5, अजवाइन से लाभ। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच अजवाइन डालकर उबालें। गुनगुना होने पर छान लें, इसमें शहद मिलाकर पिएं। 10 ग्राम अजवाइन और 40 ग्राम पुराने गुड़ को 450 ml पानी में उबालें। जब आधा पानी रह जाए तो पानी को ठंडा होने पर पी लें। इसके बाद हवा रहित स्थान पर आराम करें। नंबर 6, हल्दी का सेवन। हल्दी में एलर्जी से राहत दिलाने की क्षमता होती है। भोजन में हल्दी का प्रयोग अवश्य करें। इसके साथ ही दूध में हल्दी डालकर पिएं। छींक के इलाज में हल्दी बहुत फायदेमंद तरीके से काम करती है। नंबर 7, मुलेठी से फायदा। मुलेठी के चूर्ण को पानी में उबालकर काढ़ा बना लें, इसका भाप लें। मुलेठी का प्रयोग छींक की परेशानी में लाभदायक साबित होती है। नंबर 8, यूकेलिप्टस का प्रयोग लाभदायक। उबलते हुए पानी में यूकेलिप्टस के तेल की कुछ बूंदें डालकर भाप लें। इससे छींक आने और बंद नाक की समस्या में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 9, नींबू का उपाय फायदेमंद। 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद और आधा नींबू का रस मिलाकर पिएं। यह उपाय लगातार छींक आने की समस्या में लाभ पहुंचाता है। नंबर 10, लहसुन का प्रयोग। लहसुन की 3-4 कली को पीसकर 1 गिलास पानी में उबालें। इस पानी को छानकर गुनगुना करके दिन में 2 बार पिएं। नंबर 11, मेथी का इस्तेमाल। 2 चम्मच मेथी के बीज को पीसकर पानी में उबालें। गुनगुना होने पर इसे पी लें। दिन में 2 बार इसका सेवन करने से आराम मिलता है। नंबर 12, सौंफ का इस्तेमाल। छींक रोकने के उपाय में से सौंफ चाय फायदेमंद साबित हो सकता है। 1 कप पानी में 1 चम्मच सौंफ डालकर उबालें और गरम गरम ही पिएं। नंबर 13, सरसों के तेल का उपयोग। सरसों का तेल नाक में 2-3 बूंद डालें। तेल को ऊपर की ओर खींचें, इससे छींक आनी बंद हो जाती है। यह बहुत कारगर उपाय है। नंबर 14, संतरे का उपयोग। रोज दिन के भोजन के बाद 1 गिलास संतरे का जूस पिएं। इससे छींक और जुकाम से राहत मिलती है। संतरे में विटामिन सी होता है जो रोगों से लड़ने में मदद करता है। दोस्तों, बार बार छींक आने की समस्या के लिए कुछ और अन्य घरेलू उपचार भी हैं। ये अन्य घरेलू उपचार भी छींक की परेशानी में बहुत फायदेमंद होते हैं। नंबर 1, लगातार छींक आने पर पान के पत्ते का रस निकालें। 1 चम्मच की मात्रा में दिन में 3 बार पिएं। नंबर 2, बार बार छींक आने पर रुई में 2 से 3 बूंद लैवेंडर का तेल लगाकर सूंघें। इससे छींक से राहत मिलती है। नंबर 3, छींक को रोकने के लिए 1 चावल के दाने के बराबर कपूर को बताशे या चीनी के साथ खाएं। खाने के बाद पानी पी लीजिए। नंबर 4, छींक को रोकने के लिए 1 बर्तन में पानी लें। उसमें पेपरमिंट के तेल की कुछ बूंदें डालें। इसके बाद कपड़े से अपने सिर ढककर सांस लें। इससे छींक आने की समस्या में आराम मिलता है। दोस्तों, इम्यूनिटी बढ़ाकर हम छींक की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। बार बार छींक आने की समस्या आमतौर पर सर्दी जुकाम होने पर ही होती है। अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाकर आप बार बार होने वाले सर्दी जुकाम से बच सकते हैं। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आप कई सारे घरेलू उपाय अपना सकते हैं,
जैसे कि तुलसी के काढ़े का सेवन, मौसमी फलों का सेवन आदि। इनके सेवन से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है और छींक आने की समस्या दूर हो जाती है। छींक की समस्या दूर करने के लिए गर्म पानी पिएं। गर्म पानी का सेवन भी सर्दी जुकाम की समस्या में आराम देता है। सर्दी जुकाम होने पर नियमित रूप से थोड़ी थोड़ी मात्रा में गर्म पानी का सेवन करते रहें। गर्म पानी कफ को जमने से रोकता है और इससे सर्दी के अन्य लक्षणों जैसे कि बार बार छींक आना, बंद नाक आदि से आराम मिलता है। यूकेलिप्टस के तेल से पाएं बार बार छींक की समस्या से आराम। यूकेलिप्टस का तेल सर्दी जुकाम की समस्या से आराम पाने का एक अचूक उपाय है। यूकेलिप्टस के तेल को किसी अन्य तेल के साथ मिलाकर मसाज करने में या फिर पानी की भाप में यूकेलिप्टस का तेल डालकर भाप लेने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। अगर आपको सर्दी जुकाम की वजह से बार बार छींकें आ रही हैं तो यूकेलिप्टस के तेल का उपयोग करें। छींक की समस्या से आराम पाने के लिए करें कैमोमाइल चाय का सेवन। कैमोमाइल चाय का सेवन छींक आने की समस्या में फ़ायदा पहुंचाता है क्योंकि कैमोमाइल चाय में एंटी एलर्जिक गुण पाया जाता है। अगर छींक की समस्या किसी एलर्जी के कारण हो रही है तो स्नीजिंग को रोकने में मदद करती है। दोस्तों, छींक से राहत पाने या बचने के कुछ उपाय। छींक से होने के दौरान या होने से बचने के लिए अपने खान पान और जीवन शैली में थोड़ा बदलाव लाने पर इस परेशानी से कुछ हद तक बचा जा सकता है। दोस्तों, छींक की समस्या होने पर हमारा खान पान कैसा होना चाहिए, तो आइए इस पर चर्चा करते हैं। नंबर 1, ताज़े फल एवं सब्जियों का अधिक से अधिक प्रयोग करें। नंबर 2, मौसमी फलों का सेवन करें। दोस्तों, छींक की समस्या के दौरान आपकी जीवन शैली कैसी होनी चाहिए? छींक की समस्या के दौरान आपकी जीवन शैली ऐसी होनी चाहिए। नंबर 1, भोजन करने से पहले और कहीं बाहर से आने पर सबसे पहले हाथों को अच्छी प्रकार से धोएं। नंबर 2, धूल एवं धुएं वाले स्थानों पर मास्क लगाकर जाएं। नंबर 3, सुबह नियमित रूप से प्राणायाम करें, विशेषकर अनुलोम विलोम एवं कपालभाति रोजाना आधा आधा घंटा करें। इससे एलर्जिक अवस्थाओं में विशेष लाभ मिलता है। दोस्तों, अगर हमें छींक की समस्या है तो हमें कुछ परहेज करने चाहिए, जिसमें से नंबर 1 है एलर्जी पैदा करने वाले खाद्य पदार्थों से दूर रहें। इसलिए ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन ना करें। नंबर 2, ठंडे और जमे हुए खाद्य पदार्थ, बासी, रेफ्रिजरेटेड पास्ता, मूंगफली आदि का सेवन बिल्कुल ना करें। यह एलर्जी कारक होते हैं। नंबर 3, ठंडी और गर्म चीज़ों का एक साथ सेवन ना करें। नंबर 4, तीव्र गंध वाले परफ्यूम एवं सैनिटाइजर का प्रयोग ना करें। नंबर 5, जंक फूड ना खाएं। नंबर 6, बाहर की गर्मी वाले वातावरण से आकर एकदम से पंखे या एसी में नहीं बैठें। ठंडे पानी से नहीं नहाना चाहिए। दोस्तों, छींक की परेशानी से संबंधित कुछ सवाल आपके जहन में आते होंगे। आइए इन सवालों पर चर्चा करते हैं। प्रश्न नंबर 1, छींक कब आती है? छींक ज़्यादातर सर्दी या जुकाम होने पर आती है। इसका मुख्य कारण वात एवं कफ विकार होता है। इसके साथ ही शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी और संवेदनशीलता के कारण भी छींक की समस्या देखी जाती है। प्रश्न नंबर 2,
छींक क्यों आती है? नाक के भीतर की संवेदनशील म्यूकस झिल्ली बाहरी धूल के कणों और तीव्र गंध से उत्तेजित हो जाती है, जिस कारण छींक आती है। प्रश्न नंबर 3, छींक की समस्या को बीमारी कब समझना चाहिए? यदि छींक 2 से 4 बार हो जाए तो इसमें कोई गंभीर स्थिति नहीं है। कभी कभी लगातार छींक के कारण सिर दर्द होने लगता है। यदि अधिक देर तक या बार बार छींक आने लगे तो उपचार की विशेष जरूरत होती है, क्योंकि यह किसी रोग का संकेत भी हो सकती है। यदि बार बार छींक या लगातार आ रही है तो सर्दी या वायरल संक्रमण का संकेत हो सकता है। ऐसे में लापरवाही करने से रोग और अधिक बढ़ सकता है। ऐसे में तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। प्रश्न नंबर 4, सोते हुए अवस्था में छींक क्यों नहीं आती है? छींकते समय पूरे शरीर में एक कंपन सा होता है, आंखें बंद हो जाती हैं। सोते समय शरीर की नसें आराम की अवस्था में होती हैं, इसलिए सोते समय छींक नहीं आती। दोस्तों, छींक पर संपूर्ण जानकारी इस लेख में दी गई है। अगर जानकारी आपको पसंद आए तो कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसी अधिक जानकारियों के लिए कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।